देख, किसी को अपना दुख दर्द मत बता ब्रो, क्यों, क्या बात हो गई? वरना कुछ लोग हमदर्दी दिखाने फिर से आएंगे अच्छा, और नमक डाल के चले जाएंगे। और हम यहाँ 6 करोड़ का दोनों आंट पकड़ के बैठे रहेंगे। बहन के लौड़े, सपनों की दुनिया से बाहर निकलेगा तो पता चलेगा। सुख दुख की माँ की चूत, ऐसा कुछ नहीं होता। अपना अलग अंदाज है जीने का। यहाँ नमक डालने वालों को गांड में लाल मिर्ची डाल के खुदाई की जाती है। मोटिवेशन चोद रहा है माई के चोदो।